पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज में सबसे ज़्यादा खूबसूरत जगहें हैं जो हर साल हज़ारों लोगों को अपनी तरफ खींचते हैं। सवत का मालम जब्बा ऐसे ही एक मकबूल मकान है जहां लोग स्नोबोर्डिंग और स्कीइंग का लुत्फ़ उठाते हैं। यह जगह सर्दियों में सेफ्ट बर्फ़ से ढक जाता है और गर्मियों में हरे भरे पहाड़ों का नज़ारा कशाइश लगता है। नीलम वैली जो कश्मीर में वाक़ है अपनी बहती हुई नदियों और हरे भरे जंगलों की वजह से मशहूर है। यहाँ आपको हर मोड़ पर एक नया मंजर देखने को मिलता है। शीशे जैसा साफ पानी और बघों की खुशबू आपको अपनी तरफ खींच लेते हैं। हुंजा वैली भी एक दिलकश मकाम है जहाँ लोग ऊंची पहाड़ियों और पुरानी किलाएं देखने आते हैं। ऑटम के मौसम में ये वादी केसरी रंग में रंग जाती है जो देखने वालों के दिल को चीर चिढ़ती है।